بسم الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون أفضل الرمي حضرت عبد الله بن عباس رضي الله عنهما روایت کرتے ہیں ترمذی شریف کی صحیح روایت ہے عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال وہ بیان کرتے ہیں كنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں سواری پر نبی علیہ السلام کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا یوماً ایک دن فقالا تو آپ نے فرمایا یا غلامو ارے بچے ہم لاڈ پیار سے نہیں کہتے اوے پتری بالکل یہ سینس ہے ارے بیٹے انی اعلمک کلمات میں تجھے چند کلمات سکھاؤں گا احفظ اللہ یحفظ کا تو اللہ کو یاد رکھ اللہ تجھے یاد رکھے گا پہلی بات احفظ اللہ تجد ہو تجاہ کا تو اللہ کو ہمیشہ یاد رکھ ہر جگہ یاد رکھ تو اللہ کو ہر جگہ اپنے سامنے پائے گا دوسری بات اذا سالت فسأل اللہ جب بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے بس تیسری بات چوتھی بات وَإِذْ اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ جب بھی مدد طلب کرے تو اللہ سے مدد طلب کرنی ہے وَعَلَمْ اور یہ بات بھی جان لے اَنَّ الْأُمَّتَ سارے کے سارا جہان جو لَوِجْتَمَعَتْ اکٹھا ہو جائے جمع ہو جائے اَلَا أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ کوئی شے پنجابی ترجمہ نہ کو راجنا بالکل صحیح ترجمہ پر کو راجنا بھی تینو فائدہ دینے لئی سارا جہان بھی اکٹھا ہو جائے لم ينفع با نہیں فائدہ دے سکتے الا بشیء ہاں وہ شے قد كتب الله لك جو اللہ نے پہلے تیرے لیے لکھ دی بس وہی ہوگا ورنہ کچھ نہیں ہوگا وَإِنْ اجْتَمَعُوا اور اگر سارا جہان اکٹھا ہو جائے اللہ يضرک بشیء ذرا برابر تھوڑا سا معمولی سا تجھے نقصان پہنچانے کے لیے لم یزر روح کا بھی شہید رتی برابر نقصان نہیں پہنچا سکتے الا بشہین کا قدب اللہ علیہ ہاں جو اللہ نے تیرے بارے میں تیرے خلاف لکھ دیا نا وہی ہوگا اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا وجہ کیا ہے روفیا دل اکلام وہ تقدیر لکھنے والے وہ قلم جو ہے وہ کھا لیے گئے لکھنا بس کر دیا گیا جس طرح یہ پیپر لینے والے ہوتے ہیں نا اسٹاف رائٹنگ نگران اعلان کرتا ہے بس اب وہ طالب علم سارے قلم بند کر کے جیب میں ڈال لیتے ہیں تو اللہ کہتے ہیں روک دل کلام وہ لکھنے والا کام ختم ہو گیا قلم اٹھا لیے گئے وہ جو فتح وہ صحیفے وہ دفتر جن پر لکھا تھا نا وہ تو خشک ہو گئے صحیح خشک ہوگی اب اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہوگا جو جس بندے کے بارے میں اللہ نے کرنا تھا فیصلہ کر دیا اور وہ زبانی فیصلہ نہیں صرف رکھا بلکہ اس کو تحریر میں لا کر ریکارڈ بنا کر اس کو محفوظ کر لیا ہے اب اس ریکارڈ میں کیا ہے ہر بندے کے لیے ایک ہی جیسا معاملہ وہ کیا ہے اللہ کو یاد رکھو اللہ تمہیں یاد رکھے گا
अल्लाह को हर जगह अपने सामने अपने दिल दिमाग में हाजिर रखो, उसकी ज़ात अर्श पर माननी है, उसकी कुदरत, उसकी ताकत, उसकी रहमत, उसका इल्म फजल सारे जहां में हर जगह माने, ज़ात उसकी उधर ही माननी है। हमारा सदर सदारती उसमें होता है, वो हर जगह नहीं होता, लेकिन उसकी सदारत पूरे मुल्क में होती है। वज़ीर आज़म अपने दफ्तर में होता है, पूरे मुल्क में उसका वज़ीर आज़म होना चलता है कि नहीं चलता है। अल्लाह की जात के बारे में ये जो गीता ना, पत्ते पत्ते में तू है, बूटे बूटे में तू है, गली गली में तू है, जिधर देखता हूँ तू ही तू है, ये गीता गुमराही का गीता। अल्लाह को हमने अरे से लाकर ये रूढ़ी ये सब में डाल दिया, ये अल्लाह की शान के लायक नहीं। मैं सामने हूँ, आप मुझे देख रहे, मैं आग देख रहा हूँ, क्या कमाल है। कमाल ये है कि अल्लाह पर और हर एक को देख रहा हो, ये सामने नहीं बैठे जो बार के अंदर तारीकी के अंदर काली चिंगी जा रही, अल्लाह उसको भी देख रहा है। उसके कदमों से जो आहट आवाज पैदा हो रही है, आप कान लगा ले नहीं सुन सकते, अल्लाह को भी सुन रहा है। सुनना ये कमाल ये है, और ये सिर्फ अल्लाह का खासा है। ये अल्लाह के बारे में अकीदा रखना है अपने हेडक्वार्टर पर सुबह, लेकिन अपनी रहमत अपने फजल के साथ हर जगह पर मेरे साथ है। उसने अपने फजल व करम से हर एक को घेर रखा है। इज़ा सअलता फसअलिल्लाह, अब जिंदगी में जो भी सवाल करना है वो तो किससे करना है? जिसने पहले ही मांग कर लिया है, जो पहले ही मांग कर लेने वाला है उससे आप मांगेंगे वो क्या देगा? वो तो पहले ही मांगने वाला है। हाँ, जो अता करने वाला है, जो दाता है, हकीकी अता करने वाला, खजानों का जो मालिक है, उससे मांगो, उससे मांगने का हक है बस। फैज़ इस्तअंता, और जब भी मदद की जरूरत पड़े, रात को दर्द हो गई है, या अल्लाह मैं क्या करूँ, किधर जाऊँ, तू मेहरबानी कर दे, या अल्लाह मेरे मामले ये हैं, बिगड़े हुए हैं, बेटी की शादी नहीं हो रही, कारोबार नहीं चल रहा है, अफला मसला उलझा हुआ है, अफला मसला उलझा हुआ है, मैं सारा जोर लगा बैठा हूँ, लेकिन तू अगर मेहरबानी करे तो मेरे मसले सुबह उठने तक हल हो सकते हैं। तू मुझे तलवारों के साए से भी सेफ निकाल सकता है, बचा कर निकाल सकता है, चलते समुंदर से भी मुझे रास्ते बनाकर निकालने पर कुदरत रखता है, बहुत बड़ी आग से मुझे जिंदा सलामत वापस लाने की कुदरत रखता है। तू मेरे ऊपर मेहरबानी फरमा, ये यकीन करके, ईमान को ताज़ा करके उससे दुआ करें, इंशाल्लाह दुआएं उसके हाथ जरूर कबूल होंगी। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के जो इल्म के थम है ना, पहाड़ हैं, उनको ये सबक दे रहे हैं कि ये तूने अपना अकीदा रखना है अल्लाह के बारे में, और उससे ही मांगना जब भी मांगना है। और दूसरी बात कि नफा नुकसान तेरा किसके हाथ में है? इन लोगों के हाथ में, ये लोग तलवार लेकर तेरी गर्दन पर रख कर कहें, पिस्टल रख कर तेरी गर्दन पर कहें कि ये कर वो कर, वरना गर्दन उड़ा देंगे, गोली मार देंगे। नहीं गर्दन उड़ा सकते, नहीं गोली मार सकते, अगर अल्लाह को मंजूर नहीं, तेरा नुकसान सारे का सारा उसके हाथ में, मंजूर होगा, लिखा होगा तो होगा, वरना कुछ भी नहीं होगा। अगर ये सारा जहां डाल कर तुझे ये देना वो देना, तेरा ये भला करना वो भला करना, नहीं कर सकते। ये भला करने वाले पहले मर जाएंगे, पहले इनका नुकसान हो जाए, सौ मसले पैदा हो सकते हैं अगर उसको मंजूर नहीं। अगर मंजूर है तो फिर बहाना ही बनेगा, तुझे मां भी फिर लोगों जो कहते थे, फिर जहां नहीं उम्मीद होती वहां भी बात बन जाती है। पीछे क्या मामला है कि उसके यहां आपके लिए खैर लिखी है, जहां आपके लिए खैर है वहां खैर मिलेगी, जहां खैर नहीं है वहां खैर नहीं मिलेगी। नफे नुकसान घाटे ये सारे के सारे मामले उस अल्लाह के हाथ में, ये अपना ईमान रखना है, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और ये अल्लाह कहते हैं, मेरे कोई ख्याली बुलाव नहीं है, लीडरों वाले नारे नारे नहीं है, ये ऐसे हकीकी अटल प्रोग्राम हैं जो मैंने और रिकॉर्ड रखे हैं, मेरा रिकॉर्ड और फरिश्ते जो तैयार रिकॉर्ड कर रहे हैं, जो तुम्हारे अपने रिकॉर्ड बन रहे हैं, जहाँ जहाँ कदम दे रहे हो, सजदे कर रहे हो, ये भी रिकॉर्ड बन रहा है, ये तुम्हारे हाथ पाँव जो हैं ये भी रिकॉर्ड, इनके अंदर भी सब कुछ सेव हो रहा है, फजा में भी सब कुछ सेव हो रहा है। पता नहीं इस बंदे के खिलाफ कितने गवाह कल खड़े होने वाले हैं, लेकिन किसी में कोई रद्दी बराबर फर्क नहीं आएगा जो अल्लाह ने पहले अपने इलम की बुनियाद पर तैयार किया, और जो क़यामत तक आने वाले लोगों के रिकॉर्ड तैयार होंगे सब बराबर आएंगे, फर्क नहीं होगा। और अटल हकीकत क्या होगी? जो अल्लाह के रिकॉर्ड में थी वही सब कुछ सामने आने वाला है। इसलिए नफा नुकसान का मालिक जो सबक दे रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चहेते को अपने लाखले को, वो क्या है कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में। क्यों? सारे जहां का खालिक हो, मालिक हो, राजिक हो, नफे नुकसान उसी के हाथ में, किसी के हाथ में कुछ भी नहीं।
जिसको आज आप समझते हैं ये बड़ी बिगड़ी बनाने वाला, ये वैगने उल्टा देने वाला, अगर इसके बाजार के पास से 10 रुपए देकर ना गुजरे तो वैगन उल्ट जाती है, ये हमारे रिपोर्ट से आगे यही अकीदा है। वो मजार नया नया बना, मैं सर जाता था तो वहाँ खाली रड़ा मैदान था, अब वो बड़ा बुजुर्ग बन गया करनी वाला, देखते ही देखते। और अकीदा क्या है ड्राइवरों का, अगर यहाँ 10 रुपए ना दिए तो रिपोर्ट में क्रॉस करके 12 जाकर बहुत वहां तक जाते वैगन उल्ट जाएगी। यानी इतने सालों में ये बातें कि 10 रुपए की खातर बंदे 15-20 मार देते हैं, अजीब अकीदे बनाए रखे, हालांकि कुछ भी नहीं इनके हाथ में, वो अमरा पड़ा मट्टी के नीचे, पता नहीं उसका क्या मामला हो रहा क्या नहीं हो रहा। खुश किस्मत सिर्फ वही है जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया था कि ये खुश किस्मत, अल्लाह इससे राजी है, इसकी कब्र भी ठंडी है, बाकी हर एक का मामला अल्लाह के सुपुर्द है। बहरहाल लोगों ने पता नहीं क्या क्या अकीदे बना रखे हैं, लेकिन हकीकत क्या है, जिस तरह ये सारी बिल्डिंग किस पे खड़ी है, बुनियाद पे। अगर बुनियाद मजबूत है तो ऊपर बिल्डिंग जो है जितनी मर्जी बना ले वो मजबूत भी है, कार आमद भी है। अगर बुनियाद कमजोर है, बिल्डिंग गिरी के गिरी, तबाही तबाही, नुकसान ही नुकसान है। अगर अकीदा दुरुस्त नहीं, जो मर्जी करते फिर सब बेकार है। मक्के वाले क्या नमाजें नहीं पढ़ते थे, सलाह का नसला तुम इल्ला मुकाम व तस्दिया, अल्लाह कुरान में मानता है, बयान करता है कि ये नमाजें पढ़ते थे, सीढ़ियां मारते थे, जो कुछ भी था उनकी नमाज का जिक्र किया, हज नहीं करते थे, हाजी को सत्तू नहीं पिलाते थे, सारी खिदमतें करते थे, लेकिन क्या फायदा, कोई फायदा नहीं था। वजह क्या थी, अकीदा गलत है। हाँ अल्लाह तुम भी है और लेकिन ये जो है ना ये भी है, ये भी है, ये भी है। नबी अल्लाह कहते हो कहले वासी थे रोक लो अल्लाह का, बात वही है जो उसके हाथ में है। बहरहाल कोई समझे ना समझे ये अटल हकीकत है जिसका सबक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं। नजात अकीदे पर है, नजात अकीदे पर। मैं हमेशा अर्ज करता हूँ, अकीदा दुरुस्त किया, कलमा पढ़ा, दुश्मनों ने गोल मार दिया, वो सीधा जन्नत में गया। आमिला कलीलम व अजरा कसीरा, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कमल इसने क्या किया, इसने कलमा पढ़ा, कोई नमाज नहीं, कोई रोजा नहीं, कुछ भी टाइम ही नहीं मिला, लेकिन वो भी जनती है। वजह क्या, अकीदा दुरुस्त करके मरा है। अकीदा गंदा है, सारी उम्र सत्तू भी बुलाता रहे हाजियों को, खाने काबे की खिदमत भी करता रहे, अगर अकीदा गंदा है निजात का सवाल ही पैदा नहीं। इसलिए अपने अकीदे दुरुस्त करने की जरूरत है। और अकीदा किस से, ये मेरी दादी अम्मा का, हमारे बुजुर्गों का, हमारे इलाकों का, हमारी बरादरी का अकीदा है, रवाज है, रस्म है, ये है। ये कोई दीन नहीं, कोई अथॉरिटी नहीं, इनकी किसी की अल्लाह ताला ने ना रहनुमाई की है ना गारंटी दी है। सिर्फ और सिर्फ वही अकीदा सही है जो अकीदा दुरुस्त करने वाली किताब कुरान मजीद बयान करे, जो ये सबक दे, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबक दें, वो अकीदा है, वही सही है, वही निजात दिलाने वाला। उसमें क्या है, कुरान देख लें, कुरान बार बार कहता है मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नास मिन रहमतिन फला मुमसिक लहा, अल्लाह अगर लोगों पर रहमत करना चाहे ना कोई रोक ही नहीं सकता, नहीं रोक सकता, सारा जहां जोर लगा ले नहीं रोक सकता। फमा युमसिक, और अगर रोकने भी आ जाए फला मुरसिल लहू, कोई उसको जारी करने वाला नहीं, चलाने वाला नहीं, देने वाला नहीं, क्यों है ही सारा उसके हाथ में। तो जिसके हाथ में है उसी के मामले अल्लाह बार बार ये बयान कर रहे हैं। ये सूरह फातर थी, सूरह यूनस देख लें, उसके अंदर भी अल्लाह ये हकीकत बयान करते हैं, वला तदउ मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा ना पुकारा करो, पुकार हकीकत में सिर्फ अल्लाह के लिए, पुकार को माना इबादत बंदगी, माला यंफौका वला यज़ुरुका, जिनको तुम पुकार रहे हो ना वो नफ़ा दे सके ना नुकसान दे सके। ये कुरान जी की आयतें हैं, सूरतों के नामों से नोट कर लें, आयतों के नंबर नोट कर लें, कुरान पढ़ें, जो मर्जी तर्जमा पढ़ लें, और उसके बाद देखें कि अल्लाह जो कह रहा है इस आयत में मेरे अंदर भी वही है, तो अल्लाह का शुक्र करें। अगर आपके अकीदे में वो ना हो तो फिर फिक्र करें कि जो कुरान कह रहा है निजात तो इसमें है, मैं जो मर्जी बना फिर उसमें निजात नहीं है, निजात इधर ही है, कुरान की तरफ आएंगे तो निजात वाली बात बनेगी। फैन फालता बजना गया, अगर तुमने ये दफे नुकसान दूसरों के हाथ में मानकर उनकी बंदगी की, उनकी पूजा की, उनकी इबादत की, उनको दाता समझकर उनके नाम पे खरे दूध चढ़ाए, दाता समझकर खरे दूध चढ़ाए, जिस तरह का पिछले हफ्ते लाहौर में खालिस दूध 3-4 दिन बहुत चला है। अब वो अकीदा पीछे क्या था कि ये दादा को अगर चढ़ा ये ना चढ़ावा तो फिर सारा साल भैंस को कुछ नहीं होगा, दूध होगा घटा नहीं पड़ेगा, ये नहीं होगा वो नहीं होगा, और जो असली दादा है उसके नाम पे सारी हेरा फेरी बेईमानी कस्मे उसके नाम की खाकर धोखे वाला पानी वाला दूध हमें बेच कर जाते हैं कि नहीं, इल्ला मर रहे मर भी सारे नहीं है,
लेकिन अक्सरियत का यही हाल है कि नहीं है, कस्में भी खाएंगे और आपको दो दफा दूध भी देंगे, पाउडर वाला देंगे, मिलावट वाला देंगे, ये करेंगे वो करेंगे, उस असली दादा के नाम की कस्में खाकर। और ये जो जमीन के अंदर पड़े हैं दादा, उनके नाम पे बड़ा खालस। वजह क्या है, अकीदे में क्या है कि ये करने वाला वो तो कुछ भी नहीं, वो तो बूढ़ा हो गया, वो तो पुराना हो गया, उसके बदले तो कुछ भी नहीं। हकीकत क्या है कि जो सारे नफे नुकसान आज भी उसी के हाथ में है, कल भी उसी के हाथ में थे, क्यामत तक भी उसी के हाथ में। अगर वो नुकसान करने पे आ गया कोई आपको बचाने वाला नहीं। वही युरिद का भी खैर, अगर वो तुम्हारे साथ खैर भलाई का इरादा करे, फजल ही उसके फजल को कोई हद करने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं। आप देखते हैं आपके दाएं बाएं बरादरी में एक मातर सा गरीब बंदा होता है, सेहत के एतबार से भी, माल के एतबार से, अल्लाह एक बेटा, दूसरा बेटा, तीसरा बेटा, चौथा, पांचवा, छठा, लाइन लगी हुई है। दूसरा सेहतमंद भी है, सब कुछ है, बच्चे ही बच्चियां, बच्चे ही बच्चियां, बेटा एक भी नहीं होता और किसी की वो भी नहीं। अब अगर ये सेहतों पर हो, अगर ये उदों पर हो, अगर ये दौलत पर हो, अगर ये जागीरों पर हो, कारखानों पर हो, तो फिर जिनके पास ये दुनिया के असबाब है, दौलत, औलाद की दौलत भी, नेमत भी इन्हीं के पास हो, लेकिन नहीं है इनके पास। यहाँ बोले भैया शाह विनाश हो, यहाँ बोले भैया शाह सकून, वो उसके हाथ में है। हर नफा नुकसान जिंदगी का, हर भलाई और खैर जिंदगी के हवाले से सारी की सारी चीजें अल्लाह के हाथ में और किसी के हाथ में नहीं है। भाई युरिद का भी खैर, अगर वो देना चाहे, फला रद्दल फजल ही, उसके फजल को कोई रोकने वाला नहीं। सूरह यूनस में, सूरह ज़ुमर में, सूरह इनाम में अल्लाह ताला ने ये सारी बातें यहां बड़ी खोल खोल कर बयान की है। और इन आयतों की रोशनी में देखें कि हमारा जो अकीदा है कि मेरा नफा किसके हाथ में, मेरा नुकसान किसके हाथ में, इसके हवाले से जरूर अपने आप को परखें। और ख़ास कर ये जो महीना इस्लामी गुजरा है, ये सफर का महीना है, और इसके ये जो आखिरी बुर्ज होता है ना, इसके हवाले से बाद लोगों के अकीदे में कुछ ऐसी अजीब गरीब बातें पाई जाती हैं कि बंदा सुन सुन कर हैरान होता है कि अल्लाह, पढ़ा लिखा दौर है, तलीम याफ्ता दौर है, और बातें पता नहीं कहाँ से इनके पास आ रही हैं। वो वही तो नबी इस्लाम के साथ खत्म होगी, कब इनका तलवा ही हो, अब वही का सिलसिला बंद, क्या मतलब नहीं आएगी वही जो कहता मेरे पास नहीं आती, वो झूठ बोलता है, वो झूठ बोलता है। अब नबी इस्लाम का यही शरफ है, क्या मतलब कोई इस शरफ को आपके पास नहीं पा सकता। अल्लाह ताला ने जहाँ बहुत से शरफ बख्शे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनमें से एक ये भी शरफ है कि वही वाला फरिश्ता अब आपके बाद क़यामत तक किसी के पास नहीं आएगा, वही का सिलसिला खत्म। अब अकीदा क्या बनाया हुआ यहाँ पर लोगों ने कि इस महीने में ना काम की इब्तदा नहीं करते, ये सफर को नहूस समझते, नहूसत वाला है, इसमें जो भी काम करेंगे उसमें घाटा पड़ेगा, उसकी अखीर अच्छी नहीं होगी, मनहूस महीना गिनते हैं, काम की इब्तदा नहीं करते, खुशी का इजहार नहीं करते, शादी ब्याह के दिन नहीं रखते, शादी ब्याह नहीं करते। मैं जो फौजी साहब से पूछ रहा था, फौजी साहब सुनाओ ऐसे महीने कारोबार के अंदर बिल्कुल हुए करते नहीं, तो समझते क्या है, कहते हमारे आपने मेरे खानदान में नहीं कभी भी हुआ। इसी तरह जैसे मर्जी पूछ ले, अगर किसी खानदान में एक आध हो गया ना गलती से, तो बाबा दुआई दे रहा होगा, हूं नहीं मैं करना, मैं एक पुट का किया सफर च असि हूं तक भुगतन डे। ये अकीदे बनाए हुए हैं, इसका मतलब है कि अल्लाह ने जो महीना बनाया, जो दिन बनाया, वो मनहूस बनाया, वो खैर से नफा नुकसान से खाली बनाया। अल्लाह के तो दिन सारे एक जैसे, अल्लाह के सारे दिन एक जैसे, इनमें कोई मनहूस नहीं है, वही सूरज चढ़ता है, वही गुरूर होता है, दिन भी वही है, रात भी वही है, उसमें नहूसते हैं तो हमारे अमलों की है, वो हमारी है, दिन में कोई नहूसत नहीं है, दिन तो सारे एक जैसे हैं, महीने सारे एक जैसे हैं, हफ्ते सारे एक जैसे हैं, इनमें कोई नहूसत वाली बात नहीं। लेकिन देख लें हमारे अकीदे कितने पुख्ते हैं कि अच्छे भले जो अकीदे वाले अपने आप को दावेदार समझते हैं ना, दिन वो भी नहीं रखते सफर के महीने में, शादी वो भी नहीं करते कि लोग क्या कहेंगे। अब अल्लाह की शर्म आ रही है, लोग भी फिर वो शर्म उसके बाद आड़े आ जाती है कि लोग क्या कहेंगे, मैंने नहीं करना, मैंने नहीं करना। अब इसका मतलब है तेरा रब जो है वो तेरा नफ्स है, तेरा रब तेरी बरादरी है, तेरा रब जो है वो तेरे इलाके के लोग हैं, फलाह है, फलाह है, तेरा रब अल्लाह नहीं जिसके हाथ में सारे नफर नुकसान थे। अगर उसने मना किया है हम रुकेंगे, बाज आएंगे, अगर उसने मना नहीं किया तो फिर क्यों, कौन सी शरीयत है, किसका कानून है, किसका हुक्म है। अल्लाह खल्क़ो वल अमर, पैदा तो वो करे, हुक्म तो वो दे, और तुम उसके हुक्म को छोड़कर अपनी मर्जी के हुक्म चलाते फिरो।
ये सारे तौहीद के मुनाफी मामले हैं। इसलिए अर्ज कर रहा हूँ, निशानदेही कर रहा हूँ, बाकी हर एक की अपनी मर्जी है। फर्ज जो होता है यहाँ बैठकर सही बात को बयान करना कुरान की रोशनी में, सही हदीस की रोशनी में, वो फरीजा अदा करने की कोशिश होती है। उसके बाद दुआ होती है कि या अल्लाह हम में से हर एक का वो अकीदा बना दे जो निजात का जरिया बन जाए। बस कोई और मुफाद नहीं, मकसद नहीं, ये फायदा वो फायदा बताएं मुझे आपसे। कभी किसी से मैंने कोई मुतालबा किया कि ये मुझे दे दो, ये दे दो, ये दे दो, ये दे दो, नहीं रखना भी नहीं चाहिए। अल्लाह से सारी आस है, उम्मीद है, अल्लाह मेहरबान है, सारे मामले चल रहे हैं, चलते रहेंगे इंशाल्लाह। अकीदा क्या रखना है? जो सबक दिया है कुरान ने, जो सबक दिया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें कहीं ये सबक नहीं कि सफर में आप शादी ना करें, सफर में आप दिन ना रखें, सफर में आप खुशी का इजहार, ये जो सफर का महीना इसमें ये ना करें, कहीं भी सबक नहीं। डरते हैं और हकीकत क्या है कि सारे के सारे दिन रात हों, हफ्ते हों, महीने हों, ये सारे अल्लाह के हैं। इनमें से कोई शय अल्लाह ने मनहूस नहीं पैदा की। सारे के सारे मामले अब इसको चेक कर लें अपने आप से। किसी औरत के यहाँ बच्चे ही पैदा होने शुरू हो गए, घर में कोई नुकसान हो गया, ऐ मैंने उसी दिन आई ना उन्होंने सब कुछ हो गया, ये हमारे मुँह पर चढ़ा है कि नहीं। अब जो मुंह पे आता है पीछे दिमाग में होता है, आप लाख इनकार करें आपके अकीदे में वो बात है कि आप उसको मनहूस समझ रहे हैं। अल्लाह ने किसी को मनहूस पैदा किया? अल्लाह कहता मैंने तो पैदा ही नहीं किया। अल्लाह तो कसमें कहा कर कहता लगा खलकना इंसान अभी अहसन तकवीन, मैंने तो बेहतरीन बनाया। तुम कहते हो मनहूस बनाया, नहीं मनहूस, वो तुम्हारी नहूस है अपने अमलों की। जो हम सोए रहते हैं और सुबह शैतान ने हमारे कान में मूंदता है, हदीस के लफ्ज हैं, अब उसका मूंद है कहाँ पड़ा आपके कान में? आंख का, नाक का, गले का एक डॉक्टर होता, कान का जो उसका पेशाब है वो आपके गले में भी जा रहा है। अब वो उसकी तो सबकी फिक्र नहीं करते, असर छोड़कर कर नमक उधर आलू मालू सब में बर्बाद हो गया। बर्बादी इधर से आ रही है, जो आपने नमाज फजर की छोड़ी, असर की छोड़ी, उधर से आ नहीं, उस बेचारी की शामत आई है, जिदन दिया मैंने उसाई है, ये हो गया, वो हो गया। नौसत उसकी नहीं है, नौसत अपने अमलों की है। जो खुदा के गजब को दावा देने वाले हम काम करते हैं, नुकसान उसकी होती है। लेकिन ये देख ले हमारे जुबानों पर चढ़ा हुआ कि नहीं हुआ, ये बड़ी मनहूस है, ये है, वो है, इसी तरह देख ले। घर से बंदा बाहर निकलता है, पीछे औरत ने आवाज दे दी, पीछे फलां काम भी करते आना है। अब उसने तो भलाई में खैर खाई में घर का काम है, खामद नहीं करना, किसने करना जो बाहर जा रहा मेल मेंबर घर का कोई भी हो सकता है। हाँ हाँ पीछे बात पै गई है, बुढ़ी दी हूं काम नहीं होना, ये अकीदा है कि नहीं? अब यह काम नहीं होगा। इस औरत की आवाज पीछे से आ गई, अब औरत की आवाज मनहूस है? अल्लाह के बंदो, अल्लाह कुरान में कहता है कि मोमिनों की मौत से जाकर मसले पूछो, फसल में बुरा हिजाब पर्दे के पीछे पूछो। अगर औरत की आवाज मनहूस थी, कुरान में अल्लाह क्यों कहता कि मोमिनों की मौत से जाकर मसले पूछो? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने स्कूल, जितनी माएँ थी उतने स्कूल थे, लोगों की तरबियत के लिए, लोगों को मसाइल बताने के लिए, इनसे पूछ रहे, उनसे पूछ रहे, उनसे पूछ रहे, उससे पूछ रहे। अगर वो मनहूस थी, उनकी आवाज़ मनहूस थी, तो ये काम बंदोबस्त क्यों होता? नहीं है, ये हमारे अकीदे को लगे। लेकिन हमारे अकीदों ये बात रची बसी है कि नहीं बची? हमारे अकीदे हैं ये, बाहर की दुनिया की मैं बातें नहीं कर रहा, फजाई बातें नहीं कर रहा, अमली हमारी जिंदगी की ये बातें मैं सारी वो अर्ज कर रहा हूँ कि आपकी आवाज बढ़ गई है, अब जो है ना वो काम नहीं होगा। आज सवेरे सर पता नहीं कहड़े मनु कहड़ा मनुष्य मत्थे लग गया, अब विभाग नहीं आया। अब अकीदा क्या है कि फलां बंदा जहाँ उस वो मेरे मत्थे लगा था, टाकरा हुआ था, मुलाकात हुई थी, अब उसकी नुसत पड़ी है, मेरा कारोबार है नहीं सर चला सारा दिन। अब क्या है इसके पीछे अकीदा, फिक्र, जेन, सोच कि मेरा नफा मेरा नुकसान, मेरे कारोबार का चलना ना चलना फलां के हाथ में है। क्या किसी के हाथ में है? किसी के हाथ में कुछ नहीं, आपके अपने हाथ में भी नहीं। सारा दिन सब कोई लेकर बैठे रहे, एक भी गाह ना आए क्या कर लेंगे? कुछ भी ना हो, गा पे गा ना कोई रास्ता होता, ना कोई डेकोरेशन वाली दुकान होती है, ना कोई बंदा बड़ा अखलाक वाला ये हो, लेकिन गाह इतने जिसकी बात नहीं। क्यों? उसकी मर्जी है, इसको ये देना है, उसको ये देना है, इसको ये देना है, उसके मुताबिक सब कुछ हो रहा है। अब ये सारे मामले हमारे साथ हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, और ये जुमला हमारी जुबानों पर चढ़ा हुआ कि नहीं हुआ? दुकानदार हजरात माजरत के साथ खास तौर पे, अगर किसी की जुबान पर ये जुमला है, अगर किसी के अकीदे में ये जुमला है, तो खुदा रा गाह बार बार गुजारिश करूंगा अपने अकीदे की फिक्र करो। तूने अपना नफा नुकसान इसके हाथ में मान लिया, अल्लाह कहता है नफा नुकसान तो मेरे हाथ में है, अब तूने अल्लाह के बराबर इस बंदे को खड़ा कर लिया कि नहीं किया? बेशक घाटे के लिए किया, फिर भी तूने खड़ा कर लिया, और यही अकीदे की बुराई है। इससे बचे,
सारे नफे सारे नुकसान अल्लाह के हाथ में है, किसी के हाथ में नहीं। कोई मिल गया तो उसका मतलब ये नहीं कि अब इंसान तो बड़ी बात है ना, हमारा कीता क्या, घर से निकले आगे से बिल्ली ने क्रॉस कर लिया ना खून खैर ने, अब वापस भुग जाएंगे, बिल्ली ने क्रॉस कर लिया। इसका मतलब है कि तेरा नफा नुकसान, तेरा कारोबार बिल्ली, वो जानवर है, हराम जानवर है। अब तूने समझा कि ये मेरा नफा नुकसान करने वाला है, ये मेरी बिगड़ी बनाने वाला है, ये मेरे कारोबार चलाने वाला, ये मेरे कारोबार बर्बाद करने वाला जानवर है। क्या ये हमारे अकीदे हैं कि नहीं है? हम सब के ये अकीदे हैं। और ये अकीदे उसके बाद ये मातर है टकरे, ये खाली टकरे हैं। उस अल्लाह की मार्फत आपने हासिल नहीं की जिसकी मार्फत हासिल करके फिर टकरे मारनी थी, सजदे करने थे, फिर सजदे करने थे, फिर सजदे का मजा आना था। तेरा दिल बिल्ली के पीछे अटका हुआ है कि ये मेरे नफे नुकसान की माला सजदे इधर कर रहा है, माल के जो मैं दीन या का ना बदो या का नस्तैन, सब धोखा सब फ्रॉड है। अपने आप को पहले संभालो, अपने आप को पहले परखो जांचो मेरे मोहतरम, मैं बार बार गुजारिश करता हूँ तो टटोला करो, अपने आप से सवाल किया करो, अपनी भलाई के लिए अपने आप से मुखलिस होना होगा हमें, अपने आप से खुदा रहा मुखलिस हो जाए कि मेरी निजात की शक्ल बन जाए बस। فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو دوزخ سے بغیر جنت میں داخل کر لیا گیا کامیاب وہ ہے۔ تو لیکن وہ کامیابی کس پر ہے؟ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ومالكم، نہ تمہاری شکل ہے نہ مال، اللہ کچھ نہیں دیکھتا۔ ولا کہیں ينظر الى قلوبكم، کدھر دیکھتا کہ ادھر کیا ہے، دل میں کیا ہے؟ بلی تیرا خدا ہے، نفع نقصان کی مالک بلی ہے یا وہ حقیقی مالک ہے؟ تو نے بلی جانور کو اللہ کے برابر کر رکھا کہ بلی آگے سے گزر گئی اب خیر نہیں، جانور اوپر سے اٹھتا ہوا گزر گیا کہ ہوا یا کوئی دوسرا ہو خیر خیر خیر۔ حضرت ابن عباس کے حوالے سے حضرت اکرمہ روایت کرتے ہیں کہ ہم عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، باتیں کر رہے تھے، اوپر سے ایک پرندہ چیختا ہوا گزرا۔ اب ایک آدمی کہنے لگا خیر خیر خیر، یا اللہ خیر ہوئے خیر ہوئے۔ اب اس کے دل میں کیا تھا؟ یہ گزرا اب خیر نہیں، اب آئی تباہی، اب آئی بربادی، اس لیے دعائی دینے لگا خیر خیر خیر۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ جن کو نبی علیہ السلام نے سواری کے پیچھے بٹھا کر سبق دیا تھا کہ اے ابن عباس تیرا عقیدہ کیا ہونا چاہیے، ہر طرح کی خیر کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ میں۔ ہر طرح کا نقصان کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ میں۔ اب وہ سبق ان کو یاد تھا، اس لیے فوراً اسے ٹوکا، اسے سمجھایا، یہ کیا تو کہہ رہا ہے خیر خیر اس کے ہاتھ میں ہے؟ کوئی خیر کے معاملے، یہ تو جانور اڑتا جا رہا ہے، جانور کبھی آواز نکال کر اڑ رہا ہے، کبھی خاموشی سے اڑ رہا ہے، بس اس کو خطرہ ہے کسی دوسرے جانور سے، وہ چیخ رہا ہے چلا رہا ہے، تو یہ تو جانور ہے۔ اب تو انسان ہو کر اپنا نفع نقصان اس کو سمجھ رہا ہے، اپنے نفع نقصان کا مالک اس کو تو سمجھ رہا ہے، اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ تو دعائی دے رہا ہے، فوراً اسے ڈانٹا ٹوکا۔ اب ہم کیا ہے؟ اچھا جی لوکی کر دے رہے سانو کی، اب ہمیں سبق یہ دیا جاتا ہے کہ مولوی صاحب اتنے نہ تم فکر کیا کرو، اللہ کے بندہ اور کیا کرے یہاں بیٹھ کے، یہ جو باتیں ہیں عقیدے کی، اگر ان کی اصلاح نہیں ہوگی، عقیدہ درست نہیں ہوگا تو کیا ہم نے کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ اس لیے خدا رہا اپنے عقیدے درست کرنے کے والے سے جو بات سامنے آئے اس کو ٹٹولا کرے، پرکھا کرے، اگر ہے صحیح ہے، آیت صحیح آپ کے سامنے آ گئی، روایت سامنے آ گئی، پھر اس کی فکر کرے۔ اب حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ لا خیر ولا شر، اور یہ ایک پرندہ ہے، یہ ایک جانور ہے، اس میں نہ کوئی خیر نہ کوئی شر، رہا جا رہا جانے تو بس۔ اسی طرح ایک دوسری روایت ہے، حضرت طاؤس وہ اپنے ایک ساتھی کے ساتھ جا رہے تھے، اب ان کے اوپر سے نا کوا کائیں کائیں کرتا گزرا، تو ساتھی نے کہا خیر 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 آئے، جس طرح ہمارے ہاں یہ غلام پرندہ جو گزر گیا ہے اب خیر نہیں، تو اس نے بھی دعائی دینی شروع کر دی خیر خیر۔ انہوں نے کہا وہ یہ تو کیا کہہ رہا ہے، یہ جانور ہے، پرندہ ہے، اڑ رہا ہے بس، اب تو کہتا کہ خیر اس کے ہاتھ میں، تیری جا اٹھ جا میرے ساتھ، میرے ساتھ تو سفر نہیں کرے گا، لا تصحبنی، میرا تو صاحب نہیں بنے گا، میرا تو ساتھی نہیں بنے گا، نو مور سفر کا میرا تو ساتھی، جا بھاگ جا میرے ساتھ، ایسے مشرک کے ساتھ میں نہیں سفر کرتا، تو گندے عقیدے والا، تیرے اوپر اللہ کی پکڑ ہے، ساتھ میں بھی رگڑا جاؤں گا۔ اس کو بنا دیا، ساتھ سفر نہیں کرنے دیا۔ اور ہمارے گھر میں جی پالتے رہتے ہیں، ہم پالتے رہتے ہیں، اور کبھی عقیدے کی فکر نہیں کرتے کہ یہ عقیدے کی بات جو ہے یہ کس قدر درست کر رہا ہے، کس قدر یہ بات صحیح کر رہا ہے، کس قدر یہ بات غلط کر رہا ہے۔ اس لیے یہ میں نے چند نشاندہی کی ہے باتوں کی کہ یہ جو مثلاً چیزیں ہمارے ہاں پائی جاتی ہیں، اسی طرح یہ جو بدھ سفر کے والے سے گزارش کی تھی نا، اس کا یہ جو آخری بدھ ہے، اس کے والے سے بڑی عجیب و غریب باتیں ہیں لوگوں کے ذہنوں میں۔
कहते हैं जी एक साल में 3,20,000 बलाएं मुसीबतें आफते उतरती हैं। अब ये गिनती पता नहीं इनको किसने दी है, कहाँ दी है, किसी आयत में किसी सही रवायत में ये गिनती नहीं है। अब ये गैबी मामले आसमान से उतरती है ना बलाएं, आसमान वाले ने बताया कहीं, वो तो नबी सलाम बात बता दिया जो बताना था, किसी आयत में बता दें किसी हदीस में बता दें ये तादाद, लेकिन लोगों ने अपने जेहन में फिक्स कर रखी है कि 3,20,000 बलाएं उतरती हैं और ये सारी की सारी इस महीने के आखिरी बुध को उतरती हैं। अब क्या करो, एक नमाज घड़ी है इतनी रखते पढ़ो, एक दुआ घड़ी है फिर ये दुआ करो, फिर जब ये बलाएं टल जाती है। अब ये नमाजें घड़ना, ये वजीफे घड़ना, ये शरीयत है कि नहीं है? शरीयत साजी किसका हक है? ये अल्लाह का हक है, अल्लाह का रसूल आपको अल्लाह की लाई की शरीयत देकर जाता है, तीसरे किसी बंदे का कोई हक नहीं। इन चीजों को मामूली नहीं हमने समझना, ये शरीयत साजी है। शरीयत साजी शिरक उसी तरह है जिस तरह कब्र पर सजदा हराम है, जिस तरह कब्र पर चढ़ावा हराम है, शिरक है उसी तरह ये भी शिरक है कि अल्लाह के मुकाबले में, उसके दीन के मुकाबले में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई नमाजों के मुकाबले में आप नई नमाज पढ़ रहे हैं। कहाँ गया नबी का दर्जा? ये सिर्फ और सिर्फ नबी की शान है, वो बताएगा ये तहज्जुद है, इसका ये वक्त है इतनी रकत है, ये फजर है इसका ये वक्त है इतनी रखते हैं, ये इशराक है, ये चाश्त है, ये जोहर है, ये असर है, मगरब है, इशा, अल्लाह हासिल क्या। ये सिर्फ और सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम की शान, किसी दूसरे का ये हक नहीं कि एक भी सजदा, एक भी सजदा जनाब वो हमें कहेगा नहीं इस तरह कर लो इस तरह कर लो, ये नबी के बराबर खड़ा करने वाली बात है, ये आपकी शान में गुस्ताखी है, ये किसी का हक नहीं है। लिहाजा इस किस्म की लोगों की घड़ी हुई नमाजें, लोगों के घड़े हुए वजीफे फिर वो इख्तियार करते हैं, फिर इसलिए नहीं, फिर कुछ लोगों ने ये सोच रखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आखिरी बीमारी थी ना, उससे आप इस आखिरी बुध को शफा याब हुए थे, आपको सेहत मिली थी। अब क्या करते हैं, वो हलवे बनाते हैं, वो खाते हैं, अपना मिठाइयाँ तकसीम करते हैं, घी और शक्कर वाली चूरी जो है वो तकसीम करते हैं, और किसी सही रवायत से ये साबित नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी बुध को ये मामला था शफा याबी वाला। तो दलील तो पेश होनी चाहिए। अब एक वो वसवसा आ गया जहन में, उसको दीन बनाकर सारे उस पर लगे हुए हैं, डटे हुए हैं, और ये सोचते नहीं अगर दीन के नाम पे करना है तो दीन वाले से पूछो, अगर वो दीन वाला बता रहा है, अल्लाह बता रहा है, अल्लाह का रसूल बताला जरूर करेंगे, अगर वो दीन वाले नहीं हैं, दीन में नहीं है, तो फिर आप जो मर्जी करते रहे, एक टांग पे खड़े हो जाए, उल्टे लटक कर कुएं में इबादत करते रहे, वो जब पीछे गौर ही नहीं है मुहम्मदी, तो उसका फायदा भी कोई नहीं है। लेकिन ये अकीदे बने हुए हैं और इस तरह ये मामले चल रहे हैं, और आखिरी बुध के हवाले से इसी तरह, इसी आखिरी बुध के हवाले से एक ये बात भी पाई जाती है बाद लोगों में कि घरों के जाले जो है ना उनकी बड़ी ध्यान से सफाई की जाती है, और साथ ये कहा जाता है सफर चला जा सफर चला जा सफर चला जा, सफर को आप सिफर समझ लें कि तेरी वजह से जो हमारे सिफर मामले हुए ना सारे अब चले जाए चले जाए, अब हमारे मामले ना सिफर से आगे 1, 2, 3, 4 तरक्की शुरू हो जाए। अब वो सफर जाले जो हैं वो किस दिन आखिरी बुध को, सफर के आखिरी बुध को इहतमाम कर रहे हैं, हालांकि जालों की सफाई ना करना ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदियों की अलामत बयान की है। यहूदियों के घरों में जाले होते हैं, सफाई नहीं होती, मोमिनों का है तो ईमान का हिस्सा है, अत्तहूर व शतरुल ईमान, तहारत सफाई तो निसब ईमान है, और ईमान जो है उसमें जाले भी शामिल हैं, उनकी भी सफाई रखे घर की हर वक्त, किसी वक्त मुसलमान के घर में जाला नहीं होना चाहिए, गंदगी नहीं होनी चाहिए, ये आपके ईमान पर नुकसान आ रहा है, आधा ईमान जो है वो बर्बाद हो रहा है। और इंतहाई माजरत के साथ मदरसे में शेखुल हदीस दर्स दे रहा होता है इस हदीस पर, तहूर शतर ईमान, और वाशरूम में बंदा पेशाब नहीं कर सकता, इतना गंद होता है, इतना गंद होता है, कहाँ है तुम्हारा आधा ईमान? ये मसाजिद के, मदरसों के, घरों के, वाशरूम के, तो पहले हमने अल्लाह के नबी की मुखालफत की, ये शैतान के घर हैं, अब वो शैतान के घर हर कमरे के साथ हमने अटैच कर दिए, अब पीट रहे हैं, रो रहे हैं जी वो शैतानी असर होगा, शैतानी शैतान को तो खुद दाखिल कर लिया घरों में, पहले हमारे घरों में, हत्ता के मैं तुर्की रह कर आया हूँ, उनके अटैच नहीं होते, अलग होते हैं, ये तो हमने हर कमरे के साथ अटैच है ना, मस्जिदों के तो सवाल ही कर रहे, तो हमारी ये मस्जिद है ना, मस्जिद ये अटैच है ना, वहाँ क्या होगा, सड़क के पार दूसरी तरफ होगा, वाशरूम अलग हो गए, इतनी एहतियात करते हैं वो लोग। लेकिन हमने क्या किया, यूरोप की नकाली में
अपने हर कमरे के साथ अटैच, वो शैतान का घर था, घर बना दिया हर एक को, अब वो उनके असर जो है हो रहे हैं, फिर ठीक रहे हैं। अब वो असर कहाँ जाएगा जब तक शैतान को दफा नहीं करेंगे, वो दफा होगा ही नहीं। आपने कल्चर ही अडॉप्ट कर लिया, इख्तियार कर लिया वो, जिसके अंदर अब अटैच बात, उसके बाद ऐसे ऐसे है कि जैसे बाहर निकलेंगे बगैर मर जाएंगे पेशाब करने के लिए घर के अंदर, बाहर भी निकलने वाला नहीं करते, अल्लाह हमें हदायत दे। लेकिन बाद में जो अर्ज कर रहा था कि ये जो अकीदा बनाया है कि आखिरी बुद्ध को जाले साफ करने हैं, जिस तरह साल के बाद जाकर कब्रों वालों के जाना ज्यारत भी करनी है, कब्र को भी पूछना है, हालांकि नबी ने सलाम क्या फरमाया, मना करता था ना तुम्हें कब्रों की ज्यारत से, तुम तो नहीं देखो ज्यादा फजूल हुआ भाई, ना तो तक जाया करो, ज्यारत किया करो, इससे बहुत ज्यादा आती है। अब सारा साल कोई फिक्र नहीं, एक दिन जाना उस दिन जाकर सब कुछ करना। तो ये जो है ना सालाना आपने अल्लाह से रही सिलसिला जोड़ा हुआ है, ये मतलबी जोड़ा है, तलक जोड़ा है, वक्ती मतलबी अल्लाह से तल्लक ना जोड़े, खुदा रहा ना जोड़े। अगर अल्लाह ने भी साल बाद वाला तल्लक हमारे साथ जोड़ लिया तो क्या होगा, ये साल सर से आएंगी, ये साल हर लम्हे हर घड़ी जो अल्लाह की रामतों की साय में बैठे हैं, ये रामते रहेगी, वो भी कहेगा चलो मैं साल बाद में देखूंगा, बचेगा कोई, सारे मारे जाएंगे। इसलिए अपने रब से ये मतलबी और वक्ती और साल के बाद वाले तल्लक जो है ना वो नहीं, हर लम्हे हर घड़ी हम उसके बंदे हैं, और बंदे बनकर साबित करें, जो सबक दे रहा है, जो तालीम दे रहा है, जो अकीदा दे रहा है, उसको पुख्ता करने की फिक्र करें। और ये जो बदशगुनी नहुस वगैरह की बातें हो रही है ना, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अत्तयारा तो शिरकुन, इनको वो मुझे ना समझो ये शिरक है, अत्तयारा तो शिरकुन, ये बदशगुनी शिरक है, अत्तयारा तो शिरकुन। तीसरी दफा फिर फरमाया कि बदशगुनी ये शिरक है, सलासन तीन मरतबा नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वमा मिन्ना इल्ला वलाकिनल्लाह युज़िबुहु बित्तवक्कल। होता क्या है कि ये मामला हर एक के दिल में आ जाता, पता नहीं इस वजह से हो गया, इस वजह से हो गया, ये मामूली सी बात है, लेकिन अकीदे में नहीं है, लिहाजा अल्लाह के भरोसे पे आ गया बस, साहब मंगल संगल है जी, नहीं जाना मंगल को, खुद को जाएंगे। इसने कहा नहीं, ये शैतानी बस का, मैं जाऊँगा मंगल को, अल्लाह ने रोका नहीं, रोका कहीं, मैं क्यों रुकूं, मैं मोमिन हूं, अल्लाह पर मेरा तवक्कुल है, अल्लाह पर भरोसा, अल्लाह के भरोसे पर चल पड़ा। जो वसवसा आया था थोड़ा सा, उस वसवसे से निकल गया, लेकिन ये सोच कर के नहीं, मंगल संगल है, बुध शुद्ध है, मंगल को नहीं निकलना काम नहीं होगा, वापस आ गया। इसका मतलब है कि ये दिन इसका खुदा है, इसके दिन के अंदर जो है ये समझता है नफा है नुकसान है घाटा है फायदा है, और ये दिनों में नहीं है, हफ्तों में नहीं है, महीनों में नहीं है, ये अल्लाह के हाथ में। अत्तयारा बशिरकुन, अत्तयारा बशिरकुन, अत्तयारा बशिरकुन, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन दफा ये बात बयान की है। और ये नहुसत के हवाले से कोई नया मामला नहीं है हमारा, ये समझे कि शायद ये नया चला है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से, नहीं, ये पुरानी कौमों से चला आ रहा है, वही अकीदे का गंध जो पहली कौमों में था वो चला आ रहा है, ताहा चला रहा है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम कहने लगी कालो तैयर ना देखा, ये सारी नुकसान तेरी वजह से है, बाबी भी माक और जो तेरे साथी हैं, अल्लाह माफ़ करे, अस्तग़फ़िरुल्लाह, खुदा का पैगंबर हो, उससे कोई मुकद्दस, उससे कोई पाकीज़ा हस्ती हो सकती है, नबी पर ईमान लाने वाले जो हैं उनसे कोई मुकद्दस लोग हो सकते हैं उस दौर के, नहीं हो सकते। अब उनको कह रहे हैं कि सारी नुकसान तुम्हारी वजह से, मूसा अलैहि सलाम कौन की कौम कह रही है फैजा जा तुम लखना तो कौन लगा हाजी, ये अगर खैर आती हमारा कारनामा हमारी मेहनत है हमारा ये हमारा वो है, वह एन तो सिर्फ हम सही है, अगर कोई नुकसान कोई परेशानी कोई मामला आ जाता है ऐसा, जब तैयार हो गए मूसा व माहू, कहते मूसा तेरे और तेरे साथी की वजह से। अब सारा नाउज बिल्ला सुमा नाउज बिल्ला नकले कुफर कुफर नमाचद, ए मूसा तेरी वजह से ये नुसत पड़ी है, क्या हो खुदा का पैगंबर और उसकी शान में ये अल्फाज बोले जाए ये सोचा जाए। लेकिन जहालत जो है जब बढ़ जाती है तो ये हद तक बढ़ जाती है कि आगे खुदा का सच्चा पैगंबर जो है वो भी झूठा दिखाई देता है, आगे खुदा का पाक पैगंबर जो है वो भी मनहूस दिखाई देता है, अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह हमें महफूज रखे। ये कुरान नकल कर रहा है पुरानी कौमों का मामला। और एक सहाबी मुआविया बिन हकम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने कहा अल्लाह के रसूल हम दौरे जाहिलियत में बदशगुनी लेते थे, यानी नबी अलैहिस्सलाम से पहले अरबों में ये सिलसिला बदशगुनी का चला आ रहा था। तो आपने फरमाया ज़ाका शैयन, ये एक चीज़ है, या जो आदमों की नफ से ये तुम्हें से किसी के दिल में आती है ये चीज़ है तो इसकी वजह से ये हो जाएगा, ये दिन है तो ये मामला है, ये फलाफना फला यसुद्दन्नकुम, मुस्लिम शरीफ की सही रवायत है। और मैं ये ख्याल जो तुम्हारे दिल में है कतर कतर तुम्हें रोके ना,
सफर है, हमने बेटी के दिन नहीं रखने, बेटे के दिन नहीं रखने, शादी नहीं करनी, कारोबार शुरू नहीं करना, ये सिर्फ बरकत नहीं होती, फलाह नहीं होती, ये ख्याल से आगे नहीं आना चाहिए। क्यों? इसके पीछे एक फिक्र, वो गंदी फिक्र है कि तूने समझा कि मेरा नफा नुकसान इन दिनों में है, मेरे मालिक के हाथ में नहीं है, बर्बाद हो गया अकीदा क्या। इसलिए फरमाया मर्रदा तो तेहरा तो नहा जाते ही फकत अशरका। अब ख्याल आया दिल में मंगल को सफर करूंगा, काम नहीं होगा, पीछे से बेगम ने आवाज दे दिया, काम नहीं होगा, आगे से बिल्ली गुजर गई, काम नहीं होगा, ऊपर से कौवा गुजर गया, काम नहीं होगा, रुक गया। मन रद्दत हो तेरा तो उसकी बदशगुनी ने उसको रोक लिया, अनहा जाते ही जिस काम के लिए जाना चाहता था, जो काम करना चाहता था नहीं किया इसने, दिल में वो वसवसा, वो वहम, वो ख्याल कि अब मेरे लिए खैर नहीं है इस बात में, इस काम में, फकद अशरका, उसने शिरक किया। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान हमारे से निकले हुए लफ्ज हैं। इस पर देखें कि मैं और आप कहाँ खड़े हैं, और जो हकीकत है वो नबी अलैहिस्सलाम ने समझा दी। बुखारी शरीफ की रवायत है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान कर रहे हैं, ज़ाकारु शुऊमा इंदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम ने नबी अलैहिस्सलाम के पास बैठे ना, ये बदशगुनी नहुसत वगैरह ये वो इसकी बात की आपके पास बैठे बैठे। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन कान शुऊमु, अगर होती नहुसत, इन कान सादा सा लफ्ज है, जो भी थोड़ी बहुत अरबी जानता है वो इसका माना समझता है, अगर होती नहुसत थी शय किसी शय में, तो फिर दार घर में होती, वल मराते औरत में होती, वल फरस घोड़े में होती, लेकिन लफ्ज क्या इस्तेमाल किए, इन काना, अगर होती, इसका मतलब है नहीं है, अगर की बात कर रहे हैं नबी अलैहिस्सलाम, अगर होती तो ये होनी थी, लेकिन आपने माया कोई आपने निशानदेही की नहीं कि औरत मनूस होती है, घर मनूस होता है, घोड़ा मनूस होता है, नहीं आपने फरमाया, अगर के साथ बात की है कि ये लोगों के अंदर बात पाई जाती है, ये इस तरह की ये चीज़ें हैं, लेकिन हकीकत ये नहीं है। बुखारी शरीफ की ये रवायत आपके सामने आ गई। दूसरी रवायत भी इससे अगली जो है वो 5094 नंबर है, ये 5095 नंबर है। अन सहल इब्ने साद रज़ी अल्लाह अन्हु, सहल बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन काना फी शय, इन अगर किसी शय में ये नहुसत वगैरह का मामला होता, फफिल फारस घोड़े में होता, वल मर आते औरत में होता, वल मस्कन और आपका घर जो है उसमें होता, लेकिन नहीं आपने गिना, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो वसे अली फी दारी, या अल्लाह मेरा घर वसी हो, नौ बीवियां थी एट ए टाइम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, नौ हजरे थे, यानी नौ घर थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, अगर घर में नहुस होता तो एक छोर नौ बनाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सवाल ही पैदा नहीं होता कि नहुसत वाला काम और नबी सल्लम करे, नहीं है नहुसत वाली ये बातें, ये मेरी और आपकी गलत सोच, ये शैतानी वसवसे हैं, ये रवाज की बातें हैं, ये पुराने कल्चर के दिन के अंदर हम पैदा हुए बड़े हुए वो उनकी बातें चली आ रही हैं, इस्लाम की ये तालीम नहीं है कि घर जो है ये मनहूस है, घोड़ा जो है ये मनहूस है, और ख़ास तौर पर बेचारी औरत जो है ना उसके हवाले से तो हर एक के मुँह में चढ़ा होता है, ऐ जिधर भी आई है ना उधर दिन उसे दिन उसका ये मनहूस है, फलान है, ये है, वो है, खुदा रहा जो आपके घर में आई है वो तो एक है, उसके आने से पहले आपकी माँ भी आपके घर में थी वो भी औरत है, आपकी बहन भी आपके घर में थी वो भी औरत है, आगे आपकी जो बच्चियां होंगी वो भी औरत हैं, उस एक को मनहूस कर रहे हो, तो अगर वो औरत मनहूस है तो तुम्हारे घर में कितनी मनहूस है, नऊज़ बिल्लाह, ऐसी बात नहीं है, ये सारी गलत सोचे, इन सोचों से निकलो, इस ईमान की, इस्लाम की, दीन की खड़ी सोच के नीचे आए, और वो क्या है, ये नफे, ये नुकसान, ये नहूस नहीं, ये मामले कुछ भी नहीं है, सारे के सारे मामले अच्छाई बुराई के मेरे अल्लाह के हाथ में, बस इतना खरा ईमान रखे, इतना खरा ईमान रखे, जहान इधर से उधर हो जाए, गर्दन आपकी जो है उसके ऊपर तलवार रखी हुई है, पिस्टल रखा हुआ है, लेकिन आपके अकीदे में जो होना है, मरना तो वैसे भी है, अब आप गलत अकीदा बना कर बच जाए, बचने से तो क्या कल नहीं मरेंगे, परसों नहीं मरेंगे, फिर भी तो मरना ही है, और अगर अल्लाह की खातर मरेंगे तो आपका खून बाद में गिरेगा, पहले अल्लाह की जनता का मेहमान बन जाएंगे, खरा अकीदा इसका नाम है। इसलिए कोशिश करें कि ये जो खरे अकीदे हैं इनको अपनाएं, और इसके मुकाबले में
ये चीजें, ये बाबे, ये कड़े, ये छल्ले, ये दिन, ये रातें, ये हफ्ते, ये महीने, इनमें से किसी के हवाले से ना नफा ना नुकसान इसका कोई अपने दिल दिमाग में अकीदा ना रखे। सारे के सारे आस उम्मीद खौफ भरोसा तवक्कुल नफा नुकसान सारे का सारा अपने रब के हाथ में माने। अल्लाह ताला हमें समय नसीब फरमाए, ईमान नसीब फरमाए, और उसी के हाथ में जहाँ नफा नुकसान है वहाँ सेहत भी उसी के हाथ में, बीमारी भी उसी के हाथ में। वाइजा मरीज तो फा हुआ यशफी, शिफा देने वाला वही है। जिसमें से पहले बताया गया कि हमारे नमाजी हैं और एक मोहतरम बुजुर्ग का जो है ना वो ऑपरेशन है, एक वो अटैक वगैरह हुआ, तो उनके लिए दुआ करनी है कि अल्लाह जो भी मरीज हैं या अल्लाह उनकी सारी ज़ाहरी बातनी जिस्मानी रूहानी जो भी तकलीफें हैं, बीमारियाँ हैं, दुख है, तकलीफ परेशानियाँ हैं, सारे के सारे जो है ना मामले वो तेरे हाथ में। डॉक्टर फेल हो सकते हैं, सारे खजाने जो हैं वो नाकाफी हो सकते हैं, जदीद तरीन मशीनरी फेल हो सकती है, तेरी रहमत जो है ना वो नहीं खत्म हो सकती। उसमें मायूसी नहीं है तो रहमत कर दे, वो करने वाला है। कितने कैंसर के मरीज हैं, डॉक्टर का घर नहीं पहुंचेगा, पता नहीं कितना अर्सा जिंदा रहा। कितने कहा जी औलाद होगी नहीं, अल्लाह ने बेटे दे दिए, लाइनें ला गई बच्चों की, तो ये उसके हाथ में, उससे मांगा करें, खुले दिल से मांगा करें और उसकी रहमत से कभी मायूस ना हुआ करें। तो अल्लाह से दुआ है कि जो मरीज हैं अल्लाह उनको शफा याब करे, जिस जिस किस्म की ज़ाहरी बात नहीं मर्जे हैं अल्लाह उनको तकलीफ को दूर करे। और जो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं, ये एक मोहम्मद अली ईसा मैसो वाले हैं, उनके बारे में लिखा कि वो वफात पा गए हैं, उनके लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला जो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं उनके लिए हमें हुक्म क्या है। या अल्लाह जो तेरे बंदे तेरे पास आ गए हैं उनको तू माफ़ फरमा दे। अल्लाह मग़फ़िर लिखवाने लदीन सबरूना बिल ईमान, जो मोमिन तेरे पास आ चुके हैं उनको मग़फ़िरत फरमा। तो हर एक के लिए यही दुआ है, अल्लाह ताला इन फौत होने वालों को माफ़ फरमाए, जो मरीज़ हैं अल्लाह उनको तंदुरुस्ती नसीब फरमाए। तो आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु वनस्तईनुहु वनस्तग़फिरुहु ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قل لن يصيبنا کہہ دیجئے کہ ہرگز ہرگز ہمارے ساتھ کوئی معاملہ نہیں ہوگا الا ما كتب الله لنا ہاں وہی ہوگا جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ رکھا ہے ہوا مولانا وہ ہمارا مولا ہے آقا ہے کارساز ہے سہارا ہے وعلى الله فليتوكل المؤمنون ایمان والوں کو اپنے رب پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين